जंगल के घने आवरण के नीचे भूरा हाथी अकेला घूमता है। उसका विशाल रूप एक अकेली छाया डालता है। उसकी आंखें गहरी उदासी दर्शाती हैं, क्योंकि वह अन्य जंगली जानवरों को दूर जाते हुए देखता है। डर उनकी आंखों के चारों ओर रेखाएं बनाता है। जंगल के जीवंत रंग उसकी अकेलेपन का मजाक उड़ाते हैं, उसके चारों ओर की शून्यता को उजागर करते हैं। भूरा के भारी कदम पेड़ों से गूंजते हैं। हर कदम जंगल की सिम्फनी में एक दुखद धड़कन है। एक आह उसके सूंड से निकलती है, पत्तों की सरसराहट में खोई फुसफुसाहट। काश मेरा एक सच्चा दोस्त होता। बारिश के लगातार हमले के तहत जंगल का किनारा ग्रे रंग के कैनवास में धुंधला हो जाता है। एक अचानक हताश गिरावट चुप्पी तोड़ती है, क्योंकि चिरू, एक छोटी गिलहरी, बारिश से भीगी शाखाओं से गिरती है। कीचड़ से सना हुआ मैदान कोई आराम नहीं देता, क्योंकि चिरू भारी धक्के से उतरती है, जिससे उसका छोटा सा शरीर हिल जाता है। भीगी और कांपती हुई चिरू चिकनी मिट्टी में पैर जमाने के लिए संघर्ष करती है। उसकी आंखें डर से खुली हुई हैं। बारिश की हर बूंद एक छोटे हथौड़े की मार की तरह महसूस होती है, जो ठंड को उसकी हड्डियों में गहराई तक धकेल देती है। उसका छोटा सा शरीर बेकाबू होकर कांप रहा है, जो तूफान की कठोर उदासीनता का एक नाजुक प्रमाण है। जंगल के घने आवरण के नीचे एक भूरा चिरू खड़ा है। उसकी इंद्रियां हर सरसराहट और छाया के प्रति सचेत हैं। मैं पत्तियों से निकलता हूं, सावधानी से कदमों के साथ चिरू के पास जाता हूं, सावधान रहता हूं कि उसके नाजुक संतुलन को परेशान न करूं। कोमल आंखों और शांत स्वर के साथ मैं शांति से एक हाथ बढ़ाता हूं, जो जंगल के बीच सुरक्षा का एक मौन वादा करता है। डरो मत, मैं तुम्हें सुरक्षित स्थान पर ले जाऊंगा। मैं फुसफुसाया। मेरी आवाज उसके डर को शांत करने के लिए थी। सूर्य का प्रकाश घने जंगल के आवरण को भेदता है, जिससे जंगल का फर्श एक अलौकिक चित्तीदार प्रकाश से रंग जाता है, क्योंकि चिरू घबराकर अपने आसपास का सर्वेक्षण करता है। उसकी आंखें इधर उधर घूमती हैं, जो जंगल के जीवंत प्रचुर जीवन के बीच गहरी बेचैनी को दर्शाती हैं। चिरू की आवाज थोड़ी कांपती है, क्योंकि वह बोलता है, असंभव गठबंधन पर सवाल उठाता है। तुम बड़े हो और डरावने लगते हो, फिर भी तुम मदद कर रहे हो। भूरा की प्रतिक्रिया अप्रत्याशित गर्मजोशी और गहराई से गूंजती है, जो चिरू की आशंका का प्रतिकार करती है। दोस्ती दिखावे की नहीं, दिल की बात है। अनकहे समझौते से हवा भारी है, क्योंकि अकल्पनीय जोड़ी प्राचीन चौकस जंगल की पृष्ठभूमि के खिलाफ एक साथ खड़ी है। खुले आसमान के नीचे ब्राउन सावधानी से चिरू को अपनी पीठ पर ले जाता है। उसकी हरकतें कोमल और आश्वस्त करने वाली हैं। ब्राउन द्वारा उठाया गया प्रत्येक कदम उन्हें सुरक्षा के करीब लाता है। प्रत्येक सांस सुरक्षा का वादा है। शुरू में सतर्क चिरू ब्राउन की पीठ के सहारे आराम करने लगती है। उसका पकड़ना नए भरोसे के साथ नरम हो जाता है। इस शांत बचाव के क्षण में उनके बीच एक नाजुक बंधन बनता है। अतीत के डर के सामने आशा खिलती है। पन्ना चंदवा के नीचे बुरा और चीरू एक साझा यात्रा शुरू करते हैं। उनके छोटे आंकड़े जंगल की विशालता से बौने हैं। सूर्य की रोशनी पत्तियों से छनकर आती है, उनके रास्ते को रोशन करती है, क्योंकि वे एक साथ उलझी हुई बेलों और प्राचीन पेड़ों से गुजरते हैं। घने पत्तों के बीच हंसी गूंजती है, क्योंकि वे खेलते हैं। उनकी मासूम खुशी उनके आसपास की जंगलीपन के विपरीत है। चुनौती के क्षणों में वे एक दूसरे को मदद का हाथ देते हैं। उनकी बंधन हर बाधा को पार करने के साथ मजबूत होता जाता है। उनके बीच साझा मुस्कुराहटें और जानकार झलकियां गुजरती हैं, जो उनके दिलों के गहरे होते संबंध का मूक प्रमाण है। जैसे जैसे दिन हफ्तों में बदलते जाते हैं, उनकी दोस्ती जंगल के जीवंत जीवन के बीच खिलती है, जो आशा और साथ का प्रतीक है। चिलचिलाती धूप में जंगल के हृदय में आग भड़क उठती है, जिसकी क्रोधित लपटें आकाश की ओर उठती हैं। घने पत्ते चटकते और फटते हैं, जो आग की लपटों की अतृप्त भूख के आगे झुक जाते हैं। घबराए हुए जानवरों की चीखें धुएं से भरी हवा में गूंजती हैं। जंगल में दहशत फैल जाती है, क्योंकि वे अराजक अव्यवस्था में भाग जाते हैं। एक हताश संघर्ष जीवित रहने के लिए सामने आता है, क्योंकि बड़ी और छोटी जीवों को लगातार आग से उनके घरों से निकाल दिया जाता है। घने जंगल के चंदवा से सूरज की रोशनी छनकर आती है,
जिससे चिरू पर धब्बेदार छाया पड़ती है, क्योंकि वह भूरा का सामना करने के लिए घूमता है। हवा अदृश्य जीवों की सिम्फनी से कंपन करती है, जीवन का एक कोरस संभावित खतरे को छुपाता है। चिरू का भाव गंभीर है, उसका दृढ़ संकल्प उमस भरी हवा को चीरता हुआ। भूरा, हमें सभी को बचाना होगा, चिरू चिल्लाता है। उसकी आवाज में तात्कालिकता और दृढ़ संकल्प गूंजता है। घने आवरण के नीचे सूर्य की किरणें प्रवेश करती हैं, जो भूरा को रोशन करती हैं, क्योंकि वह विशाल पेड़ों के खिलाफ तनाव करता है। मांसपेशियां उभरी हुई, भूरा घने जंगल से गुजरता है, कच्ची ताकत से रास्ता साफ करता है। छोटे जीव इधर उधर भागते हैं, उनकी आंखें डर और भरोसे से खुली हुई हैं, जो चिरू के कोमल हाथ से निर्देशित है। चिरू की आवाज कोमल लेकिन दृढ़ जंगल की सिम्फनी को काटती है, डरे हुए जानवरों को दिलासा देती है। केंद्रित दृढ़ संकल्प के साथ चिरू कमजोर जानवरों को सुरक्षा के आश्रय की ओर ले जाता है। उनके छोटे रूप विशाल जंगल से छायांकित होते हैं। जंगल, जो कभी खतरे का जाल था, भूरा और चिरू की चौकस निगाहों के नीचे एक अभयारण्य में बदलना शुरू हो जाता है। तेज धूप में भूरा और चिरू सहयोग करते हैं। उनकी गतिविधियां तरल होती हैं, क्योंकि वे जानवरों को सुरक्षित स्थान पर ले जाते हैं। सरसराहट भरी पत्तियों और जानवरों की कोमल ध्वनियों की एक सिम्फनी हवा में भर जाती है, क्योंकि जीव निर्दिष्ट सुरक्षित आश्रय की ओर एक साथ बढ़ते हैं। जंगल की गहराई से जिज्ञासु आंखें भूरा के कोमल कार्यों को देखती हैं, पहली बार उसकी परोपकारिता का गवाह बनती हैं। जंगल के निवासियों के बीच एक नई समझ पैदा होती है, क्योंकि वे भूरा के हर हाव भाव से निकलने वाली दयालुता को देखते हैं। घने जंगल के चंदवा से धूप छनकर आती है, जिससे जंगल के फर्श पर धब्बेदार छाया पड़ती है। भूरा और चिरू जिज्ञासु जंगली जानवरों के बढ़ते घेरे के बीच खड़े हैं। बंदर बेलों से झूलते हैं, उनकी आंखें जिज्ञासा से चमकती हैं, जैसे पक्षी टहनियों पर बैठे हैं। उनके गीत प्रत्याशा में शांत हैं। एक बाघ झाड़ियों से ध्यान से देखता है, उसकी निगाहें अकल्पनीय जोड़ी पर टिकी हैं। ऐसा लगता है कि जानवर एक गहरा सबक समझते हैं। एकता विपत्ति पर विजय प्राप्त करती है। जंगल की पन्ना रोशनी में नहाया हुआ ब्राउन आगे बढ़ता है, अब अकेलेपन से बोझिल नहीं। दुख का भारी आवरण जो कभी उस पर चिपका रहता था, गायब हो गया है, जिसकी जगह एक नई स्पष्टता ने ले ली है। उसकी आंखें, जो कभी संदेह से धुंधली थीं, अब सच्ची ताकत की गहरी समझ को दर्शाती हैं। वह अब देखता है कि शक्ति ध्वंस में नहीं है, दूसरों पर शक्ति का प्रदर्शन करने में नहीं है, बल्कि यह मदद के शांत कार्य में पाया जाता है, जरूरतमंद लोगों को हाथ देने में। जंगल, जो कभी उसके एकाकीपन का प्रतीक था, अब संबंध और उद्देश्य के वादे के साथ गूंजता है। पन्ना पत्तियों के आवरण के नीचे धूप छनकर आती है, जो जंगल के जीवंत हृदय को रोशन करती है। पेड़ों के बीच एक असाधारण दोस्ती की फुसफुसाहट गूंजती है, जो हर प्राणी, महान और छोटे के लिए जानी जाती है। चिरू और ब्राउन की कहानी एक बंधन जो जंगल की कठोर वास्तविकताओं को धता बताता है, नम हवा में बना रहता है। ऐसा लगता है कि प्राचीन पेड़ भी गंभीर स्मरण में सिर हिलाते हैं। उनकी जड़ें उनके सौहार्द की विरासत से जुड़ी हुई हैं। धूप घने जंगल के आवरण को भेदती है, नम हवा को नाचती छायाओं और लगभग स्पष्ट अलगाव की भावना से रंगती है। एक अकेली आवाज शांति को भंग करती है। एक मंत्र भारी हरियाली के खिलाफ फुसफुसाया जाता है, जैसे भूरा और चिरू, हमें भी दिल से मदद करनी चाहिए और दोस्ती करनी चाहिए। शब्द हवा में लटके हुए हैं, जंगल के अदृश्य आतंक के खिलाफ एक नाजुक ढाल। प्रत्येक पुनरावृत्ति वक्ता के डर को प्रतिध्वनित करती है, फिर भी बढ़ती हुई अंधेरे के खिलाफ एक विद्रोह की चिंगारी रखती है। मंत्र कायम रहता है, एक ऐसी दुनिया में आशा की किरण जहां हर छाया एक खतरे को छुपाती हुई प्रतीत होती है। घने चंदवा से धूप छनकर जंगल के फर्श पर धब्बेदार छाया डालती है। हवा नमी से भरी हुई है, जो अदृश्य जीवों की आवाजों से भरी हुई है। प्राचीन पेड़ मूक गवाह के रूप में खड़े हैं, उनकी जड़ें पृथ्वी से जुड़ी हुई हैं, जो अतीत के रहस्यों की रक्षा करती हैं। एक कहानी जीवंत हरियाली के माध्यम से गूंजती है, हवा पर बहती है, एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी तक फुसफुसाती है। जंगल सांस लेता है,
जो कि किंवदंतियों की स्थायी शक्ति का एक जीवित प्रमाण है। हरे भरे जंगल के दिल में घने चंदवा से धूप छनकर आती है, जो जीवन से भरपूर एक जीवंत दुनिया को रोशन करती है। विदेशी ध्वनियों की एक सिम्फनी हवा में भर जाती है। प्रकृति की सबसे आदिम आवाजों का एक कोरस पेड़ों से गूंजता है। हर प्राणी, बड़ा हो या छोटा, उद्देश्य के साथ चलता है, जो अस्तित्व और सौहार्द के नियमों का मूक प्रमाण है। जंगल एक गहरा सबक फुसफुसाता है। दोस्ती, साहस और सच्चाई इस बेकाबू क्षेत्र में सबसे बड़ी ताकत है। जीवन वहां फलता फूलता है जहां ये गुण पनपते हैं, जो प्रतिकूल परिस्थितियों का सामना करते हुए लचीलापन और एकता का एक स्पष्ट चित्र प्रस्तुत करते हैं। एक हरे भरे टीले के ऊपर ब्राउन और चिरू मौन मित्रता में बैठे हैं। उनके आंकड़े विशाल, फैले हुए जंगल के खिलाफ सिलहूट है। एक नरम हवा चंदवा से फुसफुसाती है, जो नम पृथ्वी और विदेशी फूलों की खुशबू ले जाती है। उनके चेहरे मुस्कुराहट से सजे हैं, जो अनगिनत रोमांचों के माध्यम से बने गहरे स्नेह और अटूट बंधन को दर्शाते हैं। जंगल उनके सामने फैला हुआ है, जो सूरज की चौकस निगाह के नीचे हरे रंग की एक अंतहीन टेपेस्ट्री है। शांति के इस पल में उनकी दोस्ती एक प्रकाश स्तंभ के रूप में खड़ी है, जो जंगल की तरह ही स्थायी और जीवंत है।